दोस्तों, भीम के गांव में एक सुंदर पक्षी आते हैं। फिर गांव वाले सभी उसको देखते हैं। फिर बच्चे उस पक्षी को पकड़ना चाहते हैं। सभी भागते हैं, भीम भी भागता है, कालिया भी भाग। कुछ बच्चे भीम को चिढ़ाते हैं, वो पक्षी को नहीं पकड़ पाएगा। आगे जाकर वही बच्चे दीवार से टकरा जाता है, लेकिन भीम इस दीवार को चीर के निकल जाता है। फिर आगे एक शेर खरगोश को खा रहा होता है। भीम की वजह से वो खरगोश बच जाता है। फिर ये खरगोश भीम के कान में कुछ कहता है। फिर इस खरगोश की वजह से भीम इस पक्षी को पकड़ पाता है और फिर भीम इस पक्षी के साथ अपने घर चला जाता है।